إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الحج کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، اے ایمان والو، رکوع کیا کرو، سجدے کیا کرو، اور اپنے رب کی عبادت کیا کرو، اور بھلے کام کیا کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے ایک عظیم حدیث لے کر حاضر ہوا ہوں، جس میں بھلائی کے کچھ کاموں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، جس میں بھلائی کی کچھ تعلیمات دی گئی ہیں. اور یہ حدیث دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خواب ہے، ایک عظیم خواب، جس خواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے ہم سب کو کچھ تعلیمات اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی ہیں. اور اس خواب کے سلسلے میں خود پیارے نبی نے فرمایا، ادرسوها ثم تعلموها، کہ میرا یہ جو خواب ہے اور اس میں جو تعلیمات ہیں، تم خود پڑھو، تم خود سیکھو، اور دوسروں کو پڑھانے اور دوسروں کو سکھانے کی کوشش بھی کرو. سب سے پہلے دیکھیں یہ حدیث جس میں یہ خواب مذکور ہے، اس حدیث کو امام ترمذی نے روایت کیا سنن میں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے روایت کیا مسند احمد بن حنبل میں، اور صحابہ میں اس حدیث کے راوی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ہے، اور ان کے علاوہ اور صحابہ نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے. محدثین میں سے اس خواب والی حدیث کو صحیح قرار دینے والے، امام بخاری نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا، امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا، اور موجودہ دور کے جانے مانے محدث امام البانی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا. یہ اس کی سند کا حال ہے. بنیادی طور پر یہ بات ہمیں جان لینا چاہیے کہ انبیاء و رسول علیہم الصلاۃ والسلام کے جو خواب ہوتے ہیں وہ بھی وحی ہے. ایک نبی کے پاس، ایک پیغمبر کے پاس جن صورتوں میں، جن شکلوں میں وحی آیا کرتی ہے، اس میں سے خواب بھی ہوتے ہیں. نبی کو سچے خواب دکھائے جاتے ہیں، اور بہت ساری باتوں کی تعلیم، بہت ساری باتوں کا حکم ایک نبی کو، ایک پیغمبر کو خواب میں دیا جاتا ہے. یہی وجہ ایک امتی کی نیند میں اور ایک نبی کی نیند میں فرق ہوتا ہے کہ نبی سوتا بھی ہے تو نبی کی نیند میں غفلت کا دخل نہیں ہوتا، ہم سوتے ہیں ہماری نیند میں غفلت کا دخل ہوتا ہے، یہیں سے شیطان کی دخل اندازیاں ہوتی ہیں، شیطان ڈراؤنے بھیانک خواب دکھاتا ہے. لیکن نبی کی نیند میں غفلت کا دخل نہیں ہوتا ہے،
नबी जब सोता है तो उसकी आंख सोती है और दिल जाग रहा होता है। इन्नल आइना नाइमा वल कल्ब यफ़ज़ान, कि नबी जब सोता है तो सिर्फ आंख सोती है और दिल जाग रहा होता है, इसलिए कि नींद की हालत में भी नबी को आसमान से आने वाली तालीमात कबूल करने और लेने के लिए तैयार रहना पड़ता है। और चूंकि नबी का दिल जागता है, इसीलिए हम हदीसों में पढ़ते हैं कि कई एक दफा ऐसा हुआ प्यारे नबी सोए और इतनी गहरी नींद सोए कि आपके खर्राटों की आवाज सुनी गई और उठकर बिना वजू के आपने नमाज पढ़ी, बिना वजू के आपने नमाज पढ़ाई। उम्मती अगर ऐसी नींद सोए उसका वजू टूट जाएगा। नबी चूंकि आपका दिल जागता है, आपको मालूम था कि ये जो नींद मैं सोया हूं इस नींद में मेरा वजू नहीं टूटा है, इस वजह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खराटे वाली नींद सोकर भी उठकर बिना वजू के आपने नमाज पढ़ी पढ़ाई, इसलिए कि नबी का दिल जाग रहा होता है। जबकि किसी उम्मती को यह खसूसियत हासिल नहीं है। और आपको मालूम है कि नबुवत का आगाज भी जो हुआ इकरा बिस्मि रब्बिक की पहली वही से पहले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तकरीबन 6 महीनों तक यह सिलसिला चला कि सच्चे ख्वाब आपको नजर आने लगे, सच्चे ख्वाब आप देखने लगे। हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी रहिमहुल्लाह ने बुखारी की शरह फतहुल बारी में बाज़े सलफ से नकल किया है कि खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नहीं, आपसे पहले गुजरे हर पैगंबर के पास नबुवत की तमहीद सच्चे ख्वाबों से हुई। नबी के पास वही आने से पहले नबी सच्चे ख्वाब देखा करते थे। तो ये बुनियाद में आप ये बुनियादी बात इसलिए बता रहा हूं कि ये जो हदीस में आपको जो सुनाने जा रहा हूं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये ख्वाब से इबारत है। हदीस क्या है? मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि एक दिन हम सब मस्जिद नबवी में नमाज फज्र के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतजार में बैठे रहे। वक्त गुजरता जा रहा है, आपका हुजरा बंद है, आपका दरवाजा खुल नहीं रहा है, हम इंतजार किए बैठे हैं, जमात इंतजार किए बैठी है। फरमाते हैं यहां तक के तुलुए आफ्ताब का वक्त करीब आ पहुंचा, सूरज के निकलने का वक्त करीब आ पहुंचा। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से निकल आए और मुख्तसर सी नमाज आपने पढ़ाई, फजर की नमाज मुख्तसर पढ़ाई और सलाम फेरने के बाद सामईन की जानिब मुतवज्जे हुए और सामईन से कहा कि सब अपनी अपनी सफों में अपनी अपनी जगह बैठे रहो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि आज रात माजरा क्या हुआ, ये जो ताखीर हुई मुझसे आने में इतनी देर जो हुई इसका सबब क्या है, मैं उसकी वजाहत आप लोगों के सामने करना चाहता हूँ। फरमाते हैं मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाहु अन्हु, प्यारे नबी ने उसके बाद फरमाया कि लोगों देखो आज रात मैंने वजू किया, तहज्जुद पढ़ी, कई रकात तहज्जुद मैंने पढ़ी और आखिरी रकात में ये हुआ कि क़याम की हालत में नमाज की हालत में मुझ पर ऊँग तारी हो गई और फिर ऊँग तारी होने के बाद मैं बोझल हो गया, वजनी हो गया। जिस तरह नबी के पास वही आती थी आम हालात में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म बहुत वजनी हो जाता। ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं एक मरतबा वही के वक्त मेरा पैर आपके पैर के नीचे था, जब वही शुरू हुई आपका पैर इतना वजनी हुआ, इतना वजनी हुआ मुझे लगा कि अभी मेरी हड्डियाँ टूट जाएंगी। तो प्यारे नबी फरमाते हैं कि आखिरी रकात में यह हुआ कि ऊँग तारी हुई और ऊँग तारी होने के बाद मैं बोझल हो गया और उसके बाद फरमाते हैं रअईतु रब्बी फी अहसनी सूरह, मैंने अल्लाह ताला को इस ख्वाब में बेहतरीन शक्ल में देखा, मैंने अल्लाह तबारक व तआला को इस ख्वाब में एक बेहतरीन शक्ल में देखा। अल्लाह को ख्वाब में देखना एक नबी के लिए मुमकिन है, एक रसूल के लिए मुमकिन है। अहले इल्म ने इस मसले की को इल्मी हैसियत से इस मसले पर गुफ्तगू की है, एक नबी के लिए मुमकिन है। लेकिन वो कैसी शक्ल थी, वो क्या शक्ल थी,
न ये सोचने का हक है मुझे और आपको, न ये पूछने का हक है मुझे और आपको। ख्वाब में अल्लाह तबारक व ताला का दीदार प्यारे नबी ने किया, ख्वाब में प्यारे नबी ने अल्लाह तबारक व ताला को देखा। लेकिन याद रहे, ख्वाब की रुयत अलग होती है और सर की इन आंखों की हकीकी रुयत अलग होती है। सर की इन आंखों की हकीकी रुयत की अगर बात करें तो ये रुयत दुनिया में किसी को हासिल नहीं, किसी रसूल को नहीं, किसी पैगंबर को नहीं, किसी को हासिल नहीं ये रुयत। मेराज की रात प्यारे नबी अल्लाह तबारक व ताला से इतना करीब हुए, इतना करीब हुए, हजरत मसरूक जो कि एक ताबई है, उन्होंने हजरत आयशा से पूछा था, क्या मेराज की रात प्यारे नबी ने अल्लाह तबारक व ताला को देखा था? मसरूक ने, हजरत आयशा ने कहा, लकत कफ शारी मिम्मा कुल्त। मसरूक, तुम्हारे सवाल से मेरे रोंगटे खड़े हो गए, कैसा सवाल कर रहे हो? खुद प्यारे नबी से जब पूछा गया मेराज की रात क्या आपने अल्लाह तबारक व तआला को देखा है, तो आपने कहा नूर उन अन्ना अरा, वहां नूर ही नूर था, मैं कहां से देखता अल्लाह तबारक व तआला को। खुद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीदारे इलाही की नफी फरमाई। वो आखिरत की नेमत है, आखिरत में सब देखेंगे, दुनिया में अल्लाह को देखना इन आंखों से यही रोयत किसी को हासिल नहीं। कब्र की हदीस में भी एक आता है, मोमिन जब कहेगा रब्बी अल्लाह, मलाइका सवाल करेंगे वहल रायत अल्लाह, तुम कह रहे हो कि रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह, अल्लाह को देखा है क्या तुमने? मोमिन कहेगा वमा यंबगी लिअहदिन अन यरा अल्लाह, इस दुनिया में अल्लाह को देखना ये किसी के बस की बात नहीं है। पता चला ख्वाब की रुयत अलग है, हकीकी रुयत अलग है, ख्वाब का दीदार अलग है, हकीकी दीदार अलग है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हदीस में जो अल्लाह का दीदार हासिल हुआ वो ख्वाब का दीदार है, ख्वाब की रुयत है। तो आप फरमाते हैं कि रअईतु रब्बी फी अहसनि सूरा। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके बाद प्यारे नबी से पूछा या मोहम्मद, कहा कि ए मोहम्मद। प्यारे नबी ने कहा लब्बई का रब्बी, परवरदिगारा हाजिर हूं मैं। तीन मर्तबे अल्लाह ने कहा या मोहम्मद, प्यारे नबी ने तीनों मर्तबे जवाब दिया लब्बई का रब्बी, हाजिर हूं मैं परवरदिगारा। अल्लाह ने कहा अतदरी फीमा यख्तसिमुल मलउल आला, जानते हो मोहम्मद इस वक्त मलाए आला के फरिश्तों में क्या बहस हो रही है, मलाए आला के फरिश्तों में क्या गुफ्तगु हो रही है, मलाए आला के फरिश्तों में किस बात पे चर्चा हो रहा। मलाए आला अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते, फरिश्तों की सबसे ऊंची जमात, फरिश्तों की सबसे आला जमात, जिसे अल्लाह तबारक व ताला का सबसे ज्यादा तकर्रुब हासिल है, उनको मलाए आला कहते हैं, जो बड़ी फजीलतों वाली जमात है। अल्लाह ने कहा मोहम्मद जानते हो कि इस वक्त मलाए आला में क्या बहस हो रही है? प्यारे नबी कहते हैं मैंने कहा कि नहीं परवरदिगारा, मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम। जब प्यारे नबी ने कहा नहीं मालूम, तो प्यारे नबी फरमाते हैं उसी ख्वाब में अल्लाह तबारक व तआला ने अपना दस्ते मुबारक मेरे दोनों कंधों के दरमियान मेरी पीठ पे रखा। और जैसे ही अल्लाह ने अपना दस्ते मुबारक मेरे दोनों कंधों के दरमियान मेरी पीठ पे रखा, उसकी ठंडक मैं अपने सामने सीने में महसूस करने लगा, और उस लम्हे जमीन और आसमान की चीजें मेरे सामने आया हो गई और जाहिर हो गई। इसका यह मतलब नहीं कि नबी आलिमुल गैब थे, नबी आलिमुल गैब नहीं, वो तो कुरान की वजाहत है, कुरान की सराहत है। कुरान ने दसियों आयतों में इस मजमून को वाज़े किया है कि इल्म गैब ये सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन की शान है। قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم, मैं कोई अनोखा रसूल नहीं हूं, मेरे साथ और तुम्हारे साथ क्या होने वाला है कल मैं नहीं जानता हूं। قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء। اے پیغمبر فرما دیجئے کہ لوگوں میں خود اپنی ذات کے نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتا,
और वलो कुंत आलमुल गैब, अगर मैं गैब जानता होता तो बहुत ज्यादा भलाई हासिल कर लेता, जिंदगी में कभी कोई तकलीफ मुझे लाइक ना होती। वमा मसनी सू, दसियों आयते हैं जो बताती हैं कि नबी गैबदा नहीं होता। हाँ, नबी नबी होने की वजह से रब्बुल इज्जत गैब की बाज बातें नबी को सुनाता है, रब्बुल इज्जत गैब के बाज मनाजिर नबी को दिखाता है। आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इल्ला मन इर्तदा मिन रसूल फइन्नहु यस्लुकु मिन बैन यदैही व मिन खल्फिही रसदा। अल्लाह आलिमुल गैब है, वो अपने गैब से किसी को वाकिफियत नहीं अता करता सिवाय रसूलों के, कि वक्त जरूरत रसूल और पैगंबरों को वही के जरिए अल्लाह कभी गैब की बाज बातें बता देता है, कभी गैब की बाज बातें सुना देता है। यह भी एक ऐसा ही मौका था कि जब आपने कहा कि मलाए आला के फरिश्ते क्या गुफ्तगू कर रहे हैं मुझे नहीं मालूम, अल्लाह तबारक व ताला ये बताने के लिए, ये दिखाने के लिए, ये सुनाने के लिए कि मलाए आला के फरिश्तों के दरमियान क्या गुफ्तगू चल रही है, अल्लाह ने अपना दस्त मुबारक आपकी पीठ पे रखा और इस लम्हे आप फरमाते हैं, उस लम्हे थोड़ी देर के लिए जमीन और आसमान की चीजें मेरे सामने वाजे हो गई। अब अल्लाह ने कहा मोहम्मद अब बताओ कि मलाए आला के फरिश्ते क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, मलाए आला के फरिश्तों के दरमियान क्या बातचीत हो रही है। प्यारे नबी कहते हैं मैं सुन रहा था और मैंने अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहा कि फिल कफ़ारति वद्दरजात, फिल कफ़ारति वद्दरजात, परवरदिगारा मलाए आला के फरिश्ते इस वक्त बहस कर रहे हैं एक टॉपिक पर, एक मौजू पर, कि वो आमाल क्या हैं जो बंदों के गुनाहों का कफारा बनते हैं, वो नेकियां क्या हैं जो बंदों के दरजात की बुलंदी का सबब और बाइस हुआ करती हैं। कफारात और दरजात के सिलसिले में परवरदिगारा गुफ्तगू हो रही है। कहा कफारात क्या है, कफारात क्या है, बंदों के आमाल के गुनाहों का, बंदों के गुनाहों का कफारा बनने वाले आमाल क्या है। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मशयुल अक़दाम इलल जमाआत, मशयुल अक़दाम इलल जमाआत, अल जुलूस फिल मसाजिद बाद अस्सलावात व इस्बाग़ुल वुदूई अलल मकरूहात। बंदों के अमाल का, गुनाहों का कफारा बहुत सारे अमाल बनते हैं, लेकिन तीन अमल ऐसे हैं जो बंदों के गुनाहों का कफारा, बहुत ज्यादा गुनाह उससे माफ होते हैं, बहुत ज्यादा गुनाह उससे धुल जाते हैं। सबसे पहले प्यारे नबी ने कहा, फरिश्ते कह रहे मशयुल अक़दाम इलल जमाआत, नमाज के लिए, मस्जिद में हाजिरी देने के लिए, जमात में शिरकत के लिए पैदल चलकर जाना, पैदल चलकर जाना, मस्जिद में हाजिरी देना और जमात के साथ नमाज पढ़ना। देखिए, आप मस्जिद सवार होकर आए, गाड़ी पर आए, पैदल आए, मस्जिद की रथ की तरफ उठने वाला हर कदम बाई से अजर व सवाब होता है, लेकिन अहले इल्म के नजदीक ये मुत्तफका मसला है कि सवार होकर आने वाले के मुकाबले में जो मस्जिद पैदल आते हैं उनका अजर व सवाब बहुत ज्यादा होता है। अहदे मदनी में एक सहाबी थे, बहुत दूर से मस्जिद नबवी आया करते थे पांचों नमाजों के लिए, सहाबा से देखा न गया, बेचारे दिन में पांच टाइम उतनी दूर से चल के आते हैं। सहाबा ने मशवरा दिया, अल्लाह के बंदे कोई गधा खरीद लेते, कोई गधा खरीद लेते कि उसकी सवारी करके आ जाते। सहाबी ने कहा मैं नहीं चाहता कि मेरा घर मस्जिद के करीब हो, मैं नहीं चाहता कि मेरा घर मस्जिद के करीब हो। प्यारे नबी के पास ये बात शिकायत के तौर पर पहुंची, प्यारे नबी ने उन सहाबी को बुला के पूछा कि तुमने ऐसे क्यों कहा कि मैं नहीं चाहता कि मेरा घर मस्जिद के करीब हो। उन्होंने कहा अल्लाह के नबी इसलिए मैंने कहा, मैं चाहता हूं कि मेरा घर दूर से दूर हो मस्जिद से, ताकि दिन में पांच वक्त जो मैं मस्जिद की तरफ चल के आता हूं, फिर नमाज से फारिग होने के बाद
बाद वो जो चल के वापस जाता हूं, कदम कदम पर मेरी नेकियां लिखी जाएं, कदम कदम पर मेरे गुनाह माफ हो। तो प्यारे नबी ने कहा आता कल्लाहु जालिका कुल्ला, कहा कि अल्लाह के बंदे तुम्हारी नीयत और तुम्हारे इरादे के मुताबिक अल्लाह तुम्हें ये अजीम अजरो सवाब और इन अजीम दरजात से नवाज दे। पता चला नमाज को इस एहतमाम से आना, इस एहतमाम से हाजिरी देना और नमाज में हाजिरी के रास्ते में ये मशक्कतें उठाना और खुशी खुशी गवारा करना, ये हमारे गुनाहों का कफारा बनने वाला अजीम अमल है। और दूसरा अमल الجلوس في المساجد بعد الصلوات, कफारात में दूसरा अमल الجلوس في المساجد بعد الصلوات, नमाज हो गई, इमाम सलाम फेर दिया, लोग मस्जिद से बाहर जा रहे हैं और एक शख्स है कि मस्जिद ही में बैठा हुआ है, मस्जिद ही में कुरान पढ़ते हुए जिक्र करते हुए बैठा हुआ है। लोग जब जल्दी मस्जिद से निकलने की फिक्र कर रहे हैं तो ये मस्जिद ही में बैठा है। मस्जिद में इसका ये बैठना ये दलील है ताल्लुक बिल्ला की, मस्जिद में उसका ये बैठना दलील है मस्जिद से उसके कल्बी ताल्लुक की। तो जो शख्स इस तरह से नमाजों के बाद देर तक जिक्र करते हुए मस्जिदों में बैठा रहता है, उसके हक में मलाइका और फरिश्ते भी दुआ कर रहे होते हैं अल्लाहुम्मग़फिर लहू अल्लाहुम्मरहमहू, परवरदिगारा तेरा ये बंदा जो नमाज से फारिग होकर तेरा जिक्र करते हुए तेरा कुरान पढ़ते हुए तुझसे मांगते हुए तेरे घर ही में बैठा है, इस पर तेरी रहमतों की बारिश नाजिल फरमा, इसकी मग़फिरत फरमा, फरिश्तों की दुआएं वो ले रहा होता है। एक तरफ उसकी अपनी दुआ, एक तरफ फरिश्तों की जानिब से मिलने वाली उसकी दुआ, ये उसके गुनाहों का कफारा बनती है। तीसरी चीज कहा इस्बाग़ुल वुदूई अलल मकरूहात, इस्बाग़ुल वुदूई अलल मकरूहात, नागवारी के बावजूद वजू मुकम्मल करना, नागवारी के बावजूद वजू मुकम्मल करना। मौसम सर्द है, सर्मा का मौसम है और इस सख्त सर्दी में बदन सर्दी से ठिठर रहा है, ऐसे में पानी को छूना दुश्वार है, उसके बावजूद अल्लाह की इबादत और बंदगी के रास्ते में जो बंदा पूरा पूरा वजू करता है, हर उज़ू को सही तरीके से मुकम्मल धोता है, तीन तीन मर्तबे धोता है, मौसम की वजह से इसके वजू में कोई कमी नहीं आती है, अल्लाह के रास्ते में जो इन मशक्क़तों और तकलीफ़ों को बर्दाश्त कर ले, ये बर्दाश्त ये तकलीफें ये मशक्कत उसके गुनाहों का कफारा बनती है। कहा मलाए आला के फरिश्तों में कफारात के सिलसिले में गुफ्तगू हो रही है और ये कफारात ये तीन आमाल हैं। अल्लाह ने कहा इसी ख्वाब में मन फअला ज़ालिका या मुहम्मद आशा बिखैर ومات بخير وكان من خطيئته كيوم ولدته امه, कहा कि मोहम्मद जो ये काम कर ले, ये तीन काम जिसकी जिंदगी में आ जाए वो बहुत खैर से जिएगा, खैर पे मरेगा और गुनाहों से वैसे पाक होकर मेरे पास आएगा जैसे कि वो अपनी विलादत के दिन पैदाइश के दिन पाक था। अल्लाहु अकबर, आमाल कितने छोटे हैं और देखो अजरो सवाब कितना अजीम है। और उसके बाद अल्लाह तबारक ताला से प्यारे नबी कहा कि दरजात क्या हैं, तो प्यारे नबी ने कहा कि परवरदिगारा मलाए आला के फरिश्ते बहस कर रहे हैं कफारात के बाद दरजात के सिलसिले में, वो आमाल जो बंदों के दरजात की बुलंदी का बाइस बनते हैं, कहा ये भी तीन आमाल हैं, इफ़्शाउ सलाम व इत्आमु ताम व सलातु बिल्लैल व नासु नियाम। कहा कि दरजात ये तीन आमाल है, सबसे पहला अमल इफ़्शाउ सलाम, सलाम को आम करना, सलाम को खूब फैलाना, जब देखो जिस मुसलमान को देखो फौरन आगे बढ़ के सलाम करना, सलाम की इस्लाम में जो अहमियत आई है, सलाम की इस्लाम में जो तालीम दी गई है, इसको ज्यादा से ज्यादा आम करना, इसके लिए शनासाई जरूरी नहीं, इसके लिए पहचान जरूरी नहीं, इसके लिए रिश्तेदारी जरूरी नहीं, हर मुसलमान सलाम का हक रखता है, जब भी किसी मुसलमान से सामना हो सलाम करके आगे बढ़ना चाहिए,
हम बस उसी को सलाम करेंगे जिससे हमारी रिश्तेदारी है, हम बस उसी को सलाम करेंगे जिससे हमारा दोस्ताना है, हम बस उसी को सलाम करेंगे जिससे हमारे ताल्लुकात हैं। ये सलाम मारिफत कियामत की अलामात में से है। ये सलाम मारिफत कि सिर्फ जान पहचान के लोगों को सलाम करना और जिनसे कोई शनासा ही नहीं उन्हें सलाम न करना, ये कियामत की बहुत बड़ी निशानी है जो अफसोस के साथ आज हम सबको देखने को मिल रही है। कहा दरजात जिन आमाल से बुलंद होते हैं, इफ्शा सलाम, और दूसरा वही ताम खाना खिलाना, खाना खिलाना घर आने वाले मेहमान को खिलाना, रिश्तेदारों को खिलाना, या फिर गरीबों यतीमों बेवाओं मिस्कीनों को खिलाना। जैसे कि गुज़श्ता खुतबे में हमने कहा, हर भूखा इंसान लुक्मों का हक रखता है, हर प्यासा इंसान प्यास बुझाने वाले घूंट का हक रखता है, हर बरहना इंसान तन ढांकने वाले कपड़े का हक रखता है, उसका ताल्लुक किसी भी दीन और मजहब से क्यों ना हो। कहा इत्आम उत्तआम, दूसरों को खिलाना ये बहुत बड़ी नेकी है, ना खिलाना उतना ही बड़ा गुनाह है। जब जहन्नमी जहन्नम में जाने की बात कहेंगे, मा सलककुम फी सकर, قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين, जब जहन्नमियों से पूछा जाएगा जहन्नम रसीद क्यों हुए हो, तुम्हारा ये अंजाम क्यों हुआ है, वो कहेंगे हमारी पहली गलती तो ये कि لم نكن من المصلين, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, और दूसरी गलती ये ولم نكن نطعم المسكين, मिस्कीन गरीब बेवाएं मजलूम बेकस लाचार जिनकी भूख हमारे इल्म में थी, कभी हमने उन्हें खिलाने की फिक्र ना की, इसी गफलत में हमें जहन्नम तक पहुंचाया है। तो खिलाना बहुत बड़ी नेकी है और ना खिलाना उतना ही बहुत बड़ा गुनाह है। तो कहा इफ्शा उस्सलाम व इत्आम उत्ताम, दर्जात को बुलंद करने वाला तीसरा अमल, व सलातु बिल्लैल व नासुनियाम, रात में उठकर उस वक्त नमाज पढ़ना जब सारी मखलूक सोई होती है, यानी नमाज तहज्जुद का एहतमाम। वो दो रकात ही सही, जरूरी नहीं कि आप हर रात पूरी 8 रकात पढ़े, दो रकात ही सही। कहा कि व सलातु बिल्लैल व नासुनियाम, जब सारी मखलूक सोई हो, सारे लोग सोए हो, उस वक्त उठकर 2 रकात नमाज पढ़ लेना, तहज्जुद का एहतमाम कर लेना, ये दर्जात को बुलंद करने वाला अमल है। ये मलए आला के फरिश्तों में होने वाली गुफ्तगु थी जो अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे नबी को सुनाई, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ख्वाब को हमारे सामने बताया ताकि ये कफारात, ये दरजात, गुनाहों का कफारा बनने वाले ये आमाल, इन आमाल को हम अपनाएं, और ये दरजात की बुलंदी का बाइस बनने वाली नेकियां, इन नेकियों को हम सब अपनी जिंदगियों में जगा दें। उसके बाद हदीस के इख्तिताम में इसी ख्वाब में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे एक दुआ सिखाई। कहा इसी ख्वाब में अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे एक दुआ सिखाई, कहा या मोहम्मद सल। कहा कि मोहम्मद, मांगना हो तो क्या मांगना है जानते हो, दुआ करना है तो कैसे करना है जानते हो, मुझसे पूछने की चीज क्या है, मुझसे मांग कर लेने की चीज क्या है। कहा कि मोहम्मद ये दुआ पढ़ना, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका फ़िअल खैरात وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت بقوم فتنة فتوفني إليك غير مفتون وأسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربني إلى حبك। रब्बुल इज्जत ने ये प्यारी सी दुआ प्यारे नबी को सिखाई। देखिए क्या है दुआ का तर्जुमा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका फ़िअल खैरात, अल्लाह मैं तुझसे भलाई के कामों के करने की तौफीक मांगता हूँ,
वतरकल मुनकरात, ऐ अल्लाह मैं गुनाह के कामों से बचने की तौफीक तुझसे मांगता हूँ। वह हुब्बल मसाकीन, और ऐ अल्लाह गरीबों की मोहब्बत मैं तुझसे मांगता हूँ। वह अंतगफिर अली वतरहमनी, और मेरी एक दरख्वास्त ये भी है परवरदिगारा, मुझ पे रहम फरमाना, मुझे माफ़ कर देना। وَإِذَا أَرَدْتَ بِقَوْمٍ فِتْنَةً فَتَوَفَّنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ, اور جب تو قوم کو فتنے میں مبتلا کرنا چاہے اس فتنے کے آنے سے پہلے پروردگارہ مجھے اپنے پاس بلا لے, اور اے اللہ أَسْأَلُكَ حُبَّكَ, میں تجھ سے تیری محبت مانگتا ہوں۔ وَحُبَّ مَنْ يُحِبُّكَ, تیرے ان بندوں کی محبت مانگتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتے ہیں۔ وَحُبَّ كُلِّ عَمَلٍ يُقَرِّبُنِي إِلَىٰ حُبِّكَ, اور ہر اس عمل اور ہر اس نیکی کی محبت میں مانگتا ہوں جو نیکی جو عمل کے تجھ سے قریب کرنے والا ہو۔ یہ دعا کا ترجمہ ہے۔ ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا اس دعا میں بہت ہی اہم باتیں مانگنے کی تعلیم دی گئی ہے۔ سب سے پہلے تو اللہ سے توفیق مانگنے کی تعلیم دی گئی ہے بھلائی کے کاموں کے کرنے کے سلسلے میں, برائی سے بچنے کے سلسلے میں اللہ سے ہمیشہ توفیق مانگو۔ جب تک توفیق الہی شامل حال نہ ہو ہم کوئی نیکی بھی نہیں کر سکتے, کسی گناہ سے بھی نہیں بچ سکتے جب تک اللہ کی توفیق شامل حال نہ ہو۔ پھر اس کے بعد ایک انوکھی چیز, ایک انوکھی دعا, کہا کہ اے اللہ میں تجھ سے غریبوں کی محبت مانگتا ہوں۔ مالدار سے تو سبھی محبت کرتے ہیں, آپ مالدار ہیں میں آپ کی عزت کرتا ہوں, آپ سے محبت کرتا ہوں, تو ضروری نہیں کہ اس محبت میں میں سچا اور مخلص رہوں۔ مالدار سے محبت انسان سے نہیں, کیریکٹر سے نہیں, وہ دراصل مال سے محبت کی علامت ہوتی ہے بسا اوقات۔ غریب سے محبت ہو, یتیم سے محبت ہو, مسکین سے محبت ہو, لاچار سے محبت ہو, یہ دلیل ہے کہ واقعی تمہیں انسانیت سے محبت ہے, واقعی تم لوگوں کو اخلاق کی بنیاد پہ چاہتے ہو, کیریکٹر کی بنیاد پہ چاہتے ہو, اور یہ انسان کے اندر پائی جانے والی عاجزی کی دلیل ہوتی ہے۔ کہا حب المساکین, اے اللہ غریبوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے۔ وان تغفر لی وترحم, مانی رب کی رحمت اور بخشش مانگی جاتی ہے۔ اور پھر فتنے, جو فتنے انسان کے دین ایمان اور عقیدے کے لیے چیلنج بنتے ہیں, ان فتنوں سے نجات کی تعلیم دی گئی ہے کہ اگر دینداری اور عقیدے پہ فتنہ آنے کا اندیشہ ہو تو موت مانگنے کی بھی اجازت مل جاتی ہے۔ کہ وَإِذَا أَرَدْتَ بِقَوْمٍ فِتْنَةً فَتَوَفَّنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ, اور حدیث کے اختتام پر اللہ کی محبت, ہر نیک انسان کی محبت اور ہر نیک عمل سے محبت کی دعا سکھائی گئی ہے۔ یہ دعا ہم سب کو یاد رہنی چاہیے, اور اس دعا پر اس خواب کا خاتمہ ہوتا ہے۔ جیسا کہ ہم نے کہا یہ پیارے نبی کا یہ خواب تھا, عظیم خواب تھا, صحیح حدیث ہے, سچا خواب تھا جس میں عظیم باتوں کی تعلیمات دی گئی ہے۔ ہم سب کو چاہیے اپنی عملی زندگی میں ان تعلیمات کو نافذ کرنے کی کوشش کریں۔ رب العزت سے دعا ہے, پروردگارہ مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو, یہ اعمال جن کو کفارات سے تعبیر کیا گیا, یہ نیکیاں جن کو درجات سے تعبیر کیا گیا, اللہ ان نیکیوں کو, ان اعمال کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس دعا میں جو چیزیں سکھائی گئیں, رب العزت سلیقے قرینے سے ہمیشہ یہ ساری چیزیں اس سے مانگنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہم آمین۔ حسب معمول اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ آج کا آپ کا چندر ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ ہر مہینہ آپ کے تعاون سے 200 سے زیادہ ڈائلسس کے مریض, مسلم غیر مسلم سب, آپ کے تعاون سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اپنے ان بیمار مجبور بھائیوں کی مدد کرتے ہوئے جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم, ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم, انہ تعالی جواد کریم, ملک بر الرؤوف الرحیم, رب حدیث۔